कुछ चीजें हमें समय से पहले सच्चाई बता देती हैं। ये कहानी है एक ऐसे रेडियो की जो आने वाले कल की खबर सुनाता है। शहर में लोग कहते थे, ये रेडियो भविष्य बताता है। शुरू में किसी ने विश्वास नहीं किया, लेकिन जब उसने पहली बार बोला, कल बारिश होगी, और सच में बारिश आई, तब लोगों के होश उड़ गए। रेडियो धीरे धीरे और बड़ी बातें बताने लगा। कल एक दुर्घटना होगी, और सचमुच हादसा हो गया। लोग डरने लगे, लेकिन साथ ही उस रेडियो को मानने लगे। कहते हैं, कुछ पुरानी चीजों में ऐसी ताकत होती है जो इंसान समझ ही नहीं पाता। ये कहानी है एक पुराने रेडियो की, जो सिर्फ गाने या खबरें नहीं, बल्कि आने वाला भविष्य सुनाता था। राहुल नाम का एक लड़का अपने दादाजी के पुराने घर की सफाई कर रहा था। अटारी में धूल और मकड़ी के जालों के बीच उसे एक पुराना रेडियो मिला। लकड़ी का बना, टूटा फूटा, लेकिन उसमें कुछ अजीब सा खिंचाव था, जैसे वो उसे पुकार रहा हो। शुरू में तो सिर्फ शोर था, जैसे किसी दूसरे लोक से आवाज आ रही हो। लेकिन अचानक एक गहरी आवाज गूंजी, कल शाम 5 बजे पास के मंदिर के पास एक हादसा होगा। राहुल चौंक गया। वो हंस पड़ा। सोचा, शायद परेशानी वाला रेडियो है। लेकिन अगले दिन ठीक 5 बजे वही हुआ जो रेडियो ने बताया था। मंदिर के पास एक कार बेकाबू होकर लोगों से टकरा गई। राहुल की आंखों के सामने रेडियो की भविष्यवाणी सच हो चुकी थी। अब राहुल रोज रेडियो सुनने लगा। कभी वो हादसों की खबर देता, कभी किसी मौत की। धीरे धीरे राहुल को उसमें पैसा कमाने का मौका दिखा। वो पहले से ही शेयर मार्केट में दांव लगाने लगा और हर बार जीतने लगा। लेकिन हर जीत राहुल को और गहरे अंधेरे में खींच रही थी। एक रात रेडियो से फिर आवाज आई, अगली मौत कल रात 12 बजे होगी। राहुल ने घबराकर पूछा, किसकी? रेडियो चुप रहा। कुछ सेकंड का सन्नाटा, और फिर गहरी आवाज गूंजी, तुम्हारी। अगली सुबह लोगों ने राहुल का कमरा खोला। वो अपनी कुर्सी पर मृत पड़ा था, और उसके सामने वो पुराना रेडियो अब भी चालू था। कहते हैं, कुछ चीजों को छेड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि वो सिर्फ अतीत नहीं, बल्कि तुम्हारा भविष्य भी निगल सकती है। अगर आपको ऐसा रेडियो मिल जाए जो आने वाले समय की घटनाओं की सच्चाई बताता हो, तो आप सबसे पहले उससे कौन सा सवाल पूछेंगे?